الحمد لله نحمده ونستعينه أما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفوه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها अल्लाह महमदिन बारवा पारा है सूर पहली आयत है बारवें पारे की वमाम और नहीं कोई चलने वाला जानदार फिल अर्जी जमीन में इल्ला अल्लाह अल्ला के ज़िम्मे है रिजकू हा उसका रिजक यानी इंसानों का और जानवरों का जिसके अंदर जान है जो जमीन के ऊपर है जो जमीन के नीचे है सब के रिज का जिम्मा मेरे अल्लाह ने अपने ऊपर दिया हुआ है हमारा रब भी सच्चा है और हमारे रब के वादे भी सच्चे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। आज इस रिज की तरफ हम पीछे भाग रहे हैं तो मेरे तो अगे मैं तेरे तो अगे माल मेरे पास सबसे ज्यादा हो जिसका हमें हुक्म किया गया कि वह वाले माँ खल हमने जिन्नों और इंसानों को पैदा किया सिर्फ अपनी इबादत के लिए हम लगे हैं दुनिया का माल इकट्ठा करने का आज किसी को भी देखने बेशक वो अमीर है बेशक वो गरीब है किसी से भी पूछ ले किसी को भी सुकून नहीं है किसी ना किसी मुश्किल में परेशानी में फंसा हुआ है किसी गरीब को देखने वो भी रो रहा है किसी अमीर को देखने वो भी रो रहा है बस सुकून ही नहीं है है असल में में जो है ना वो अल्लाह के जिक्र पैसा कितना मर्जी बंदा इकट्ठा कर ले तो पैसे के साथ सुकून मिलता तो नहीं ये बातें हैं सारा हदीसे कुदसी है है से मेरी बात को आपने कुद, सुना है हदीस से है अल्लाह जत फरमाते हैं यबना आदम ए आदम के बेटे मेरे रिज के मेरे जिक्र के लिए तो वक्त निकाल मेरे जिक्र के लिए तो वक़्त निकाल तू मेरे जिक्र के लिए वक़्त निकालेगा तु निकाले, मैं तुझको वहां से दूंगा जहां से तेरा गुमान भी नहीं है अगर तू मेरे जिक्र के लिए वक्त नहीं निकालेगा तो फिर मैं तेरे हाथों को इतना मशगूल कर दूंगा इतना तुझे महसूस होगा कि मेरा बड़ा काम है, है। के जिक्र के लिए वक़्त निकालेंगे। आज किसी से देख लें बाजार में देख ले अपने कलोनी में देख लें शहर में देख ले पांच फीसद नमाजी नहीं है पांच फीसद ढूंढते क्या सुकून मिल जाए सुबह फजर में कितने नमाजी होते हैं आप, आप अपनी मान रहे किसी में सिर्फ पांच या किसी में है किसी में दस या किसी में बीस है जुमे के कितने लोग होते हैं हमने ये सबसे आप बस जुमा जुमा पढ़ो बाकी सारी छुट्टियां कि जाके साथ देने अल्लाह हर बुरी फरमाते हैं या अपना आदमा आया आदम के बेटे एक तेरी चाहत है एक मेरी चाहत होगा वही जो मेरी चाहत है क्यों जी एक तेरी चाहत है मैं कहता हूं ना अल्लाह से या अल्लाह मेरे को पैसे होने ऐ कुछ हो कुछ अगर वो मेरे लिए बेहतर है तो अल्लाह मेरी उस दुआ को यहीं कबूल कर ले अगर मेरे लिए बेहतर नहीं तो अल्लाह दे मुझे देगा नहीं अल्लाह जो करता है मेरा एक दोस्त है मैंने उससे कहा मैं कहा भाई साहब अल्लाह जो करता है बेहतर करता है कहता नहीं कीम साहब अल्लाह जो करता है बेहतरीन करता है बेहतर नहीं बेहतरीन करता है अल्लाह के ऊपर इंसान का ऐसा गुमान होना चाहिए

मेहनत करो नमाज पढ़ो कुरान पढ़ो और अकेला नमाज कुरान भी नहीं है जो पिछली कौम तबाह में जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान मजीद में, में फरमाया है ना वो लोग नमाजों के पढ़ने से पढ़ने की वजह से नहीं उन पर अल्लाह का अजाब नाजुल हुआ या उनके ऊपर कुरान पढ़ने से या उसके वक़्त जो सहीफे थे वो ना पढ़ने की वजह से जक़ात ना देने की वजह से हज और उम्र करने की ना ना करने की वजह से अजाब नहीं आया था उन पर अजाब इसलिए नाजुल हुए थे कि वो लोग कम तोलते थे वो लोग जना करते थे शराब पीते थे कम तोलते थे कम नापते थे इस पर अल्लाह इजत की तरफ से उन पर अजाब आया आज हम देख ले हम कम तोल नाप भी रहे हैं कम तोल भी रहे हैं फिर भी कहते रहमत नहीं आसानियाँ नहीं हो रही परेशानी बढ़ दी जाती कारोबार नहीं किस तरह स्कूल मिलेगा यार के रिज़क में है अल्लाह के में है हम रिजक की तरफ भाग रहे हैं जिसका अल्लाह ने हमसे वादा किया हम उसकी तरफ भाग रहे हमें चाहिए भाई के के लिए वक्त निकाले और बड़ी तसल्ली के साथ नमाज पढ़े अल्लाह की कसम ऐसे भी लोग देखे हैं यार जो बताओ क्या कहते हैं आओ यार नमाजा पढ़ रहे बस नमाजें पढ़ी जानी मजाक समझा हुआ मस्जिद में आओ तो फिर इस तरह हो कि आपके हाथ और पाँव कामते हों कि हम किस बादशाह के सामने खड़े हो रहे हैं ऐसी तसल्ली के साथ नमाज पढ़ के आपको महसूस हो कि मेरी नमाज पढ़ी मैंने जो नमाज पढ़ी है वो मेरी नमाज अल्लाह के यहाँ कबूल है हम तो ऐसी नमाजें पढ़ते हैं हमें पता ही नहीं है तसल्ली नहीं है कबूल हुई कि नहीं हुई बस ऐसे दिमाग कहीं और है नमाज यहाँ पढ़ रहे फरमाया बेटे एक मेरी चाहत होगा चाहत की रजा से मिला दे कि जैसे या तू राजी है मैं भी राजू हूं अगर तू ऐसे कर देगा फिर मैं तुझे तेरी चाहत जो होगी मैं तुझे वो भी अदा कर दूंगा अलामा इकबार ने से नहीं कहा था कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या लामा इकबान एक और शेर मैंने पढ़ा लिखा है कि ये मुझे सही तरह तो आता नहीं वैसे मैं आपको बता इंसान बिस्तर से उठकर मस्जिद में तो जा ना सका इकबाल बिस्तर से उठकर मस्जिद में जा ना सका इकबाल और कब्र में रहकर जन्नत की आस लगाए बैठे क्या जी जन्नत में जाने के लिए अब जन्नत चले जाना ऐसी कोई बात नहीं है। तो मेरे भाई ये जितनी भी अल्लाह ने जिंदगी दी है खुदा तो की कसम खाकर कहते हैं जिंदगी को गनीमत समझते हुए हर दिन को हर लम्हे को हर वक्त को अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे जिंदगी दी है तो रिजक की तरफ ना भागे रिजक, के पीछे ना भागे भागे अल्लाह की इबादत की तरफ आज मौका है अल्लाह की रजा के साथ राजी हो जाए जिस हाल में भी रखा है ना तो अल्लाह की रजा पे राजी रहे आखिरी बात करके बात को खत्म कर दो हजरत मूसा वो बड़ा की इबादत करने वाला था जब भी तो हम कलाम होते हैं तो मेरे बारे में भी अल्लाह से जरा अर्ज करें मेरा शुमार किन में है जन्नत में है कि जहनवी में है अल्लाह तो हजरत मूसा अली सलात को गए तो भूल गए कि मैंने मुझे उस आबद ने को बात कही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद याद करो मेरे नबी मूसा वो मेरा एक बंदा तुझसे ये पूछता था जी हाँ अल्लाह जी फरमाया जा उसको कह दे तू तो जितनी मर्जी इबादत कर ले तेरा शुमार जहनवी में है जितनी मर्जी इबादत कर ले तेरा शुमार जहनमी में है तो हजरत मूसा अलीसम आए उसने अर्ज किया आपने फरमाया कि अल्लाह का हुक्म यह है कि जितनी मर्जी इबादत कर ले तेरा शुमार जहनवी में है तो वर्ज करें नगर हजरत मूसा सलातू सलाम से हजरत जी आप गुआ रहे मैं जितनी अल्लाह की आगे इबादत करता था ना उस उससे भी ज्यादा मैं आज के दिन के बाद अल्लाह की इबादत ज्यादा करूंगा अगर मेरा रब मुझे जहनमियों में रख के खुश है तो मैं अपने रब की रजा पे राजी अल्लाह रब ने उसी वक्त वही भेजे मेरे नबी मूसा मेरे बंदे को खुशखबरी दे दे ये मेरी रजा पे राजी हो गया तो तेरा रब इससे राजी हो गया तेरे रब ने इसका शुमार जहनवियों से निकाल कर जन्नतियों में शामिल कर दिया तो मेरे भाई इतना मेहरबान रब यार उसके लिए वक़्त निकाल दिया यकीन करे बड़े मौके हैं रात को उठे चार साढ़े चार पांच बजे उठे यार छह बजे जमात है खुदा की कसम बड़े गोल्डन दिन है फिर हमने ढूंढे हैं काश हम ऐसे कर लेते कबर में पता चलेगा कबर में जब रोशनी होगी ना तहज्जुद पढ़ने वालों अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत वाले दिन फरमाएगा वो कहाँ है लोग जो आधी रात को उठ के रातों के अंधेरों में उठकर मुझे राजी करते थे आज मैं उनको राजी कर दूंगा इनशाला तो मेरे भाई अल्लाह की कसम ये दिन जो जा रहे ना ये बड़े गोल्डन दिन, दिन है सुबह साढ़े चार पांच बजे उठे खुद भी उठे अपने अहलो जाल को भी उठाए उठो भाई दो चार छह जितने अल्लाह तोफी के दिन नफल पड़े फिर अल्लाह के सामने रोए अल्लाह ये परेशानी अल्लाह ये दुख दूर कर दे ये बीमारियां दूर खुदा की कसम आप करके देखें अल्लाह आपके दुख भी खत्म कर देगा परेशानियां भी खत्म कर देगा तो रिजक के पीछे नहीं भागना अल्लाह के जिक्र के लिए वक़त निकालना दुकान पर बैठे तो तस्वीरें अल्लाह अल्लाह करें यार पाक पढ़े नबी मोहम्मद यह भी पढ़े सुबह अकबर ये सब अजकार अल्लाह के नाम के जो है ना ये आप पढ़े अल्लाह आपको बरकत दे गए इनशा अल्लाह के हजूर दुआ अल्लाह मुझे हम सब अमल की तोफीक नसी फरमाए